अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं निसार खान और आज मैं आपको सुजुकी पटवार 1000 सीसी इंजन जो कि स्टार्ट ना हो रहा हो तो क्या क्या चेक करने चाहिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरी वीडियो में समझाऊंगा और दिखाऊंगा कि क्या कहां पर इस गाड़ी में फॉल्ट है, ये स्टार्ट नहीं हो रही अभी। तो देखिए, इसका सबसे पहले हमने करंट चेक किया है। अब स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। करंट में फ़र्क है, पेट्रोल में फ़र्क है, पेट्रोल नहीं आ रहा है, कार्बोरेटर में फ़र्क है, किस चीज़ में फ़र्क आ रहा है। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, वीडियो को मुकम्मल देखना है, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। अगर आपको गाड़ी रास्ते में बंद हो जाती है या स्टार्ट ना हो रही हो तो आप उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। जो लोग पेज पर नहीं हो वो पेज को फॉलो करें और पेज को लाइक लाजमी करें, वीडियो को ज़रा ज़रा शेयर करें, क्योंकि हम मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं। वीडियो को लाइक लाजमी किया करें और शेयर लाजमी किया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है कि मज़ीद हमें लोग पसंद करते हैं कि मज़ीद इस तरह की हम वीडियो बनाएं आपके लिए। तो चलें स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं गाड़ी में कि क्या मसला है इसमें। तो इनमें मसले को हल करेंगे आपके सामने बिल्कुल कि मसला कहाँ पर है। तो चलें देखते हैं सब चीज़ों को खोल खाल के। इसमें अभी हम इसको पेट्रोल वगैरह चेक कर रहे हैं, इसके पेट्रोल में भी मसला हो सकता है और इसके करंट में भी मसला हो सकता है। तो चलें देखते हैं अभी। अभी इसका पॉइंट खोल लेते हैं। पॉइंट खोलने का क्या तरीका है इसमें, देखिए अभी करंट सही नहीं आ रहा। तो पेट्रोल में भी मसला था, पेट्रोल भी सही नहीं आ रहा था। पॉइंट में देखेंगे बिल्कुल करंट नहीं आ रहा, सही नहीं दे रहा करंट ये। तो इसको अभी हम खोलेंगे। पॉइंट खोलने का क्या तरीका है, कैसे बराबर किया जाता है, अभी मैं देखता हूँ। इसको हम इंजन को पंखे से पकड़ के घुमाएंगे तो ये जो आपको मेन जो शाफ्ट है पॉइंट वाली, जो हमने कट बराबर किया है, यहाँ से पॉइंट का गैप खुल गया। तो यहाँ पर आपने बराबर कर लेना। उसके बाद आपने स्क्रू ड्राइवर पेचकस की मदद से इसको खोल लेना है और एक 8 नंबर की रिंग चाबी आपके पास हो तो उससे एक नट इसका साइड में वो लूज़ करना पड़ेगा। तो इसको देखते हैं खोल के इसमें क्या फ़र्क है। तो स्टार्ट होती है गाड़ी या नहीं होती इसको ठीक करने से। तो बाहर निकालते हैं अभी इसको। तो इसको एहतियात से जिस जगह में आप इसका बस गैप, एक कार्ड जो होता है, जो दुकान के कार्ड होते हैं ना, हम बनाते हैं, दुकान का नाम लिखाते हैं, उसका गैप इसमें दरमियान में रख के बराबर कर दें तो एडजस्ट होता है पेचों के साथ में। एक उससे आप बराबर कर लें, आप देखेंगे आपको समझ आ जाएगी। तो उसको बाहर निकाल के देख लेते हैं, चेक करते हैं पॉइंट की क्या पोजीशन है। देखिए इसका पॉइंट बिल्कुल फारेगा, ठीक है। अब ये पॉइंट हम रिप्लेस करते हैं, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करने की। देखें ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब इसमें फ़र्क क्या था, इसके एक तो ब्रेकर पॉइंट है जो ख़राब था, वो हमने चेंज कर दिया, और दूसरा इसमें पेट्रोल भी ठीक से नहीं आ रहा था। इसका पैप एयर ले रहा था जो इसके फ्यूल पंप के साथ लगता है, टैंकी वाली साइड से आकर फ्यूल पंप के साथ वहाँ से एयर ले रहा था। तो ये मसला था इस गाड़ी में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।